الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور تمام حاضرین کی ہر ایک عبادت اور ہر ایک بندگی کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ بھی ہے. حضرات گرامی، اللہ کے فضل و کرم سے ماہ رمضان کی شکل میں عبادتوں کا ایک موسم گزار کر ہم اور آپ ابھی ابھی قریب میں فارغ ہوئے ہیں. یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ ہر مسلمان عام دنوں میں جتنی عبادت کرتا ہے، ماہ رمضان میں اس کے مقابلے میں اس کی عبادتوں میں اضافہ ہوتا ہے، اس کی زندگی میں عبادتوں کی پابندی بھی آتی ہے اور عبادتوں کی کمیت یعنی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور عبادتوں کی جو کیفیت ہوتی ہے، جس خشوع و خضوع کے ساتھ عبادت وہ کر رہا ہوتا ہے، اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے. یوں کہیے کہ ماہ رمضان نیکیوں کا موسم بہار ہوتا ہے، جہاں ایک مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے میں لذت محسوس کرتا ہے، عبادت کی خوشی اسے نصیب ہوتی ہے، اور عبادت کرنے کے بعد زندگی میں جو چین و سکون محسوس کرنا چاہیے اس کا ایک تجربہ ضرور ہر مسلمان اس مہینے کے اندر کرتا ہے. لیکن ماہ رمضان کے بعد اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ تقوی کی جو تربیت ماہ رمضان میں ہوئی ہے، یہ سلسلہ ماہ رمضان کے بعد بھی جاری رہنا چاہیے. اس لیے کہ رمضان میں ہم نے جس رب ذوالجلال کی عبادت کی، سال کے بقیہ مہینوں میں بھی ہم اسی کے بندے ہیں، اسی کی بندگی ہم اور آپ کو کرنی ہے. اور جس طرح ماہ رمضان میں ہم نے اللہ کی بندگی کر کے اس کی جہنم سے نجات پا کر جنت میں داخلے کی کوشش کی، یہی کوشش ہم اور آپ کو زندگی بھر کرنی ہے، صبح و شام کرنی ہے، سال کے 12 مہینوں میں ہم اور آپ کو یہی کوشش کرتے رہنا ہے. اب اگر یہی مسئلہ ہے کہ ہم اور آپ کو سال کے 12 مہینوں میں اسی راستے پر چلنا چاہیے، تو پھر ہم اور آپ کو اس مسئلے پہ غور کرنا چاہیے کہ ایسا ہوتا کیوں نہیں، ایسا کیوں نہیں ہوتا ہے. حاضرین گرامی، اگر ہم اور آپ اس کا جائزہ لیں گے تو پتہ چلے گا کہ اس کے پیچھے کئی اسباب ہیں، جن میں سے بعض اسباب کا تعلق ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر ہماری اور آپ کی غفلت سے ہے، ہماری اور آپ کی لاپرواہی سے. حالانکہ اللہ تبارک و تعالی نے نیکیوں کے بارے میں ایک بڑی اہم بات قرآن و سنت کے اندر بیان فرمائی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، من کان یرید حرث الآخرۃ نزید له فی حرثہ، جو آدمی آخرت کی کھیتی کرنا چاہتا ہے ہم اس کی کھیتی میں اضافہ ہی اضافہ کرتے جاتے ہیں. جو آدمی آخرت کی کھیتی کرتا ہے اللہ کی طرف سے اس کی کھیتی میں اضافہ ہوتا ہے.
मुफस्सिरीन इकराम ने यहां दो बातें लिखी हैं। बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा कि बंदा अगर आखिरत की खेती करना चाहता है तो अल्लाह ताला खूब अजर व सवाब देता है, लेकिन वहीं बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा कि अल्लाह ने यह जो बात कही कि हम उसकी खेती में इजाफा करते हैं, उसका मतलब यह है कि बंदा अगर अल्लाह ताला की तरफ नेकियों की राह में एक कदम बढ़ाता है, अल्लाह तबारक व तआला दूसरा कदम उसके लिए आसान कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला एक नेकी को दूसरी नेकी का दरवाजा बना देता है, एक नेकी को दूसरी नेकी का सबब बना देता है। इसका मतलब यह हुआ कि माह रमजान की इतनी नेकियों के बाद अल्लाह ताला की तरफ से यह इंतजाम है कि यह नेकियां मजीद नेकियों का दरवाजा हम और आप पर खोलें। या ऐसा कुछ नहीं है कि नेकियों का मौसम खत्म हुआ तो तौफीक खत्म हो गई, नहीं, नेकी के बाद नेकी की तौफीक मिलती है। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने सलफ़े सालिहीन में से बाज का यह कौल नकल किया है, वो कहते हैं इन्न मिन सवाबिल हसनति अल हसनत बादहा, नेकी का अजर बंदे को यूं भी मिलता है कि एक नेकी के बाद अल्लाह ताला दूसरी नेकी की तौफीक बंदे को अता करता है। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये दस्तूर है, अल्लाह ताला की तरफ से ये इंतजाम है। और ये बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उस हदीस में बयान फरमाई जिसको हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत किया। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अलैकुम बिस्सिद्क, तुम सच बोलने की आदत डालो, सच को लाजिम पकड़े रहो। फ़इन्नस्सिद्क यहदी इलल बिर, इसलिए कि सच्चाई नेकी की तरफ लेकर जाती है, सच्चाई आदमी को नेकी की तरफ लेकर जाती है। वह इन्नल बिर यहदी इलल जन्नत, और नेकी बंदे को जन्नत की तरफ लेकर जाती है। अहले इल्म इस हदीस का मतलब ही ये लिखा कि एक नेकी बंदा करता है दूसरी नेकी आसान कर दी जाती, एक नेकी के बाद दूसरी नेकी का दरवाजा बंदे पर खोल दिया जाता है। इस सदर अल्लाह ताला के अजीम इनाम के बावजूद, नेकी के बाद नेकी की इस तौफीक के बावजूद हम और आप क्यों नाकाम रह जाते हैं? वो बंदगी जो रमजान में होती थी गैर रमजान में क्यों नहीं हो पाती है? वो जो पाबंदी हमारी और आपकी जिंदगी में रमजान में थी गैर रमजान में वो क्यों बाकी नहीं रह जाती है? उसके कई असबाब हैं। आज के इस खिताब में सिर्फ एक सबब मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, अगर उसका एहतमाम कर लेंगे नेकियों का यह मौसम है बहार हमारी और आपकी जिंदगी में मुसलसल चलता रहेगा। भाइयों देखो ये बात याद रखो कि अल्लाह तबारक व तआला ने नेकियों की जो तौफीक का मामला रखा है उसके असबाब अल्लाह ने रखे हैं, और उन असबाब में से एक अहम सबब यह है कि आदमी को सिस्टम या निजाम भी वही फॉलो करना चाहिए जो निजाम दीन का दिया हुआ है। आदमी को अपने मामलात जिंदगी इस्लामी तालीमात के मुताबिक ढालने चाहिए। जब आदमी इस्लामी तर्ज जिंदगी अपनाता है, इस्लामी शरीयत के सिस्टम को फॉलो करता है अपने सुबह शाम में अपने मामलात में, तो फिर यह सिस्टम उसे नेकियों के करने में मदद देता है। आदमी की जिंदगी इस्लामी सिस्टम के हिसाब से चलती है, नेकियां खुद ब खुद उसकी जिंदगी में आसान होती चली जाती हैं। इसके बरखिलाफ आदमी एक दीनी तरतीब, दीन की जो सिखाया और दीन का दिया हुआ जो सिस्टम जो निजाम है उसे न छोड़कर कोई और तरीका अपनाता है, फिर इबादत उसके लिए मुश्किल होती चली जाती है। यह कैसे है? मैं आपके सामने इसकी मिसाल रखता हूं। देखिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं उनके सुबह शाम के मामलात कैसे तरतीब पाते हैं, उनके सोने जागने का सिस्टम मार्केट से जुड़ा हुआ होता है। मार्केट कब खुलने वाली है उसी हिसाब से आदमी जागता है, मार्केट कब बंद होने वाली है, कब तक उसका व्यापार चलेगा या उसकी अपने मामूलात जिंदगी कैसे, तब तक वो जागता रहेगा। अब उसके सारे मामलात मार्केट के टाइम टेबल के हिसाब से घूमते हैं। नौकरी करने वाला इंसान घड़ी देखकर नौकरी से आधा घंटा पहले बेदार होता है, और उसके बाद फिर इंसान अपनी नौकरी के हिसाब से ही अपने मामूलात जिंदगी तरतीब देता है। एक आदमी अगर इन सारी जिम्मेदारियों से आजाद है, उसका अपना जाती कारोबार है, तो वो अपनी तबीयत के मुआफिक जब तक चाहता है सोता रहता है, और फिर जब उठता है उठने के बाद वो अपनी जिंदगी का एक शेड्यूल एक तरतीब बनाता है। ऐसे सिस्टम को फॉलो करके हम नेकियों को अपनी जिंदगी में लाना चाहेंगे, नेकियां हमारी जिंदगी में मुश्किल से मुश्किल होती चली जाएंगी। उसके बजाय इस्लामी शरीयत हम और आपको क्या बताती है? बताती है कि देखो एक मोमिन का अपना एक वक्त होता है, उसके उठने का वक्त बेहतर यह है कि तहज्जुद के वक्त पे उठे।
लेकिन अगर तहज्जुद के लिए नहीं उठ पा रहा तो नमाज फजर के लिए उठे और उसके बाद सोने का सिस्टम भी नमाज ईशा पर लाके खत्म कर ले, बकदरे जरूरत नमाज ईशा के बाद जागे। भाइयों, ये जो सिस्टम इस्लाम ने दिया है, ये जो निजाम जिंदगी इस्लाम ने दिया है, ये जो सुबह से शाम तक का तर्ज जिंदगी इस्लाम ने दिया है, इसको अपनाएंगे तो फिर नेकियां मेरी और आपकी जिंदगी में आसान होती चली जाएंगी। मैं ये बात आपके सामने रखूं, बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि जिस आदमी को पंच वक्ता नमाजों की हिफाजत करनी है उसके लिए सबसे आसान तरीका यह है कि आदमी अपना टाइम टेबल, अपना शेड्यूल नमाजों से जोड़ ले। मिसाल के तौर पर आदमी यह कर ले, मुझे उठना कब है, नमाज फजर के लिए उठना है। दुकान से मुझे दोपहर में खाने के लिए या आराम करने के लिए कब आना है, नमाज जोहर को जाऊंगा, फिर नमाज से अपने घर जाके खाना खाऊंगा, आऊंगा, असर के बाद मैं जाऊंगा, घर में थोड़ा वक्त गुजार के आऊंगा। अपना शेड्यूल और सोने का मामला, चाहे नमाज के फौरी बाद सोए लेकिन नमाज से अपना शेड्यूल जोड़ लेता है तो फिर उस आदमी की जिंदगी में नमाज की हिफाजत हो जाती है। लेकिन हकीकत यह है भाइयों कि अगर हम और आप ये सिस्टम फॉलो करेंगे, अपने मुआमलात को नमाजों के टाइम टेबल से जोड़ लेंगे तो फिर हमारी और आपकी जिंदगी में दीनी तर्ज जिंदगी जीना, नेकियों को अपनाना बहुत आसान हो जाएगा। आप नोट करके देखें, माह रमजान में इतनी नेकियों का मौका क्यों मिल जाता था, इसलिए मिलता था कि हमने उन नमाजों का एहतमाम किया था, टाइम के मुताबिक हम जागते थे, सहरी खाते थे, टाइम के मुताबिक नमाजें पढ़ते थे और टाइम के मुताबिक हम आराम भी करते थे, टाइम के मुताबिक हम जिक्र अजकार में भी लगते थे, वक्त पे इफ्तार करते थे। एक सिस्टम इस्लाम ने दिया है। मुख्तसर अल्फाज में कहना यह चाहता हूं कि भाइयों, हम माह रमजान में एक सिस्टम में जीते हैं, नेकियां आसान हो जाती हैं। माह रमजान से हम क्या निकलते हैं, हम ऐसे आजाद होते हैं कि हमारी जिंदगी में दीनी निजाम के बजाय मनमाना अपना अंदाज। मैंने जैसे कहा, किसी का तर्ज जिंदगी सिस्टम मार्केट से जुड़ा है, किसी का अपनी नौकरी से जुड़ा है, किसी का अपने आराम से जुड़ा है। यही वजह है कि हमारी और आपकी जिंदगी में नेकियां मुश्किल होती जाती हैं। मैं आज के इस खिताब में आप हजरात को यही बात याद दिलाना चाहता हूं कि नेकियों के मौसम के बाद नेकियां बरकरार रखने के लिए हमें अपनी जिंदगी के निजाम और सिस्टम को इस्लामी तर्ज जिंदगी पर लाना होगा, इस्लाम के दिए हुए निजाम पर लाना होगा, हमारी सुबह और शाम को इस्लामी तालीमात के मुताबिक मुरतब करना होगा। अगर हम ये कर ले गए अल्लाह की तौफीक से, फिर इस निजाम की मदद से नेकियां हमारी जिंदगी में बढ़ती चली जाएंगी। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को और तमाम सामईन को और जो खवातीन सुनेंगी सबको अल्लाह तबारक व ताला इस बात पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। हमारी और आपकी जिंदगी में अल्लाह तबारक व ताला नेकियों का मौसम बहार हमेशा कायम व दाइम रखे। अल्लाह ताला हमारी हर छोटी बड़ी नेकी को कबूल फरमाए, माह रमजान की इबादतों को कबूल फरमाए और माह रमजान की तरह बकिया जिंदगी में इबादत गुजार बनकर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और अपने सारे मुआमलात में, वो इबादत हो, मामलात हो, तिजारत हो, हमारे माली मामलात हो, हमारे अखलाक हो, सारे मामलात में इस्लामी तर्ज जिंदगी को अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।